हेलो दोस्तों, सी फॉर होता है कैट और सी फॉर होता है सिटी। तो क्या आपको मालूम है कि कब सी को क और कब सी को स पढ़ा जाना चाहिए? चलिए मैं बताता हूँ। इंग्लिश में होते हैं 5 वोवल्स ए, ई, आई, ओ, यू और एक हाफ वोवल वाई। इंग्लिश में इन लेटर्स के बिना कोई भी वर्ड नहीं बनता। तो जब सी लेटर के बाद ए, ओ, यू लेटर का यूज होता है तो उस कंडीशन में सी का साउंड होता है क। और जब सी लेटर के बाद ई, आई या फिर वाई लेटर का यूज होता है तो उस कंडीशन में सी का साउंड होता है स। चलिए कुछ एग्जांपल से समझते हैं। CAR कार, यहाँ पे सी लेटर का साउंड क है क्योंकि सी के साथ ए लेटर का यूज हुआ है। COP कॉप, सी लेटर के साथ ओ लेटर का यूज। CUP कप, सी लेटर के साथ यू लेटर का यूज। अब कुछ दूसरे एग्जांपल। CELL सेल, यहाँ पे सी लेटर का साउंड स है क्योंकि सी के साथ ई लेटर का यूज हुआ है। सिनेमा, सी लेटर के साथ आई लेटर का यूज। साइबर, सी लेटर के साथ वाई लेटर का यूज। थैंक यू।